अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। जिन जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना मत भूलें। तो आज हम अपने फार्म पे आए हुए थे। मेरे जैसे कि आप मुझे सब जानते हैं, मेरा नाम मज़हर लाशारी है और मेरा यूट्यूब चैनल है जाफराबाद गोट फार्म के नाम से। तो आज हम अपने फार्म पर आए हैं और अपने फार्म का रिव्यू करवाते हैं। माशाल्लाह से बकरियां सारी सोई हुई थी क्योंकि मैं तकरीबन 3 बजे आया था अपने फार्म पे। देखें बकरियां सारी सोई हुई, पंखा चल रहा है। मुझे तो बहुत गर्मी हो रही थी लेकिन इन बकरियों के लिए पंखा चल रहा है। तो गर्मी के टाइम मैंने कहा इनको चेक करके हूँ, पानी वगैरह देगा हूँ क्योंकि अभी गर्मी बहुत है। अपनों को जानवरों को अपने को बहुत ख्याल करना है। जानवरों के साथ मेरा एक और भी पैगाम है आप लोगों के लिए कि जानवरों के साथ साथ परिंदों के लिए भी पानी रखें। कोई ऐसी सायादार जगह देखिए वहाँ पर परिंदों के लिए भी पानी रखें क्योंकि गर्मी है बहुत और उनके लिए दाना भी रखें। तो आइए अभी आप लोगों को दिखाते हैं, अपने जानवर दिखाते हैं। माशाल्लाह से ये देखें आराम कर रहे हैं, बिल्कुल सोए हुए हैं। माशाल्लाह चेक करें माशाल्लाह बिल्कुल सोए हुए हैं। अभी दिल नहीं कर रहा है कि इनको उठाएं। वैसे कि आप लोगों को पता है कि किसी को भी नींद से उठाते हैं तो उसको कितना गुस्सा आता है। माशाल्लाह से ये जानवर हमारे सोए हुए हैं माशाल्लाह। और ये पंखा भी चल रहा है, ये सारा दिन पंखा भी उनके ऊपर चलता है तो इसी की वजह से ये सारे सोए हुए माशाल्लाह। चेक करें माशाल्लाह। और ये बकरी एक उठी हुई है और ये मेरे पास आई है, पता नहीं क्या है इसको। माशाल्लाह से ये देखें ये बकरी मेरे पास आई है। ओह चांद हमारा भी उठ गया, ये चांद को भी देखकर माशाल्लाह चांद भी हमारा उठ गया। तो उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो आप लोगों को बहुत पसंद आई होगी। तो अपना ख्याल रखेगा, इंशाल्लाह अगली वीडियो मिलेंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।